हेलो व्हाट्स अप एवरीवन, योर वाचिंग कुणाल बीबीएक्स एज ऑलवेज। और आज हम सीखने वाले हैं स्नॉट बेस। स्नॉट बेस एक ऐसा साउंड है जो शायद तुमको ऑलरेडी आता हो, तुम लोग ये पहले से कर रहे हो। मेरे केस में भी यही हुआ था कि मेरे को किक ड्रम से पहले स्नॉट बेस आता था, लेकिन मेरे को पता नहीं था इसको स्नॉट बेस बोलते हैं। जितने लोगों को नहीं पता स्नॉट बेस क्या होता है, स्नॉट बेस तुम कर सकते हो 3 इजी स्टेप्स में। स्टेप 1, कोई भी ऐसी बुक उठा लो जो तुम्हें बिल्कुल पसंद नहीं है, किसी भी सब्जेक्ट की, जैसे मैथ्स हो गया, हिस्ट्री हो गया, साइंस हो गया, जो तुम्हें पसंद नहीं है वो वाली बुक उठा लो। स्टेप 2, उसको पढ़ो और उसको पढ़ के तुम्हें नींद आ जाएगी। स्टेप 3, तुम खराटे लोगे और जो तुम खराटे लोगे वही है स्नॉट बेस। हाँ, जो खराटे लेने की साउंड होती है वही स्नॉट बेस होती है। लाइक अगर तुम लोगों को खराटे लेने नहीं आते, जो कि बहुत ही ज़्यादा अजीब बात है, तो तुम क्या कर सकते हो, अपना माउथ बंद करो और नाक से एयर इनवर्ट लेने की कोशिश करो। स्नॉट बेस इनवर्ट साउंड है, याद रखना। स्टार्टिंग में इतनी वाइब्रेशन नहीं आएगी, कम आएगी, लेकिन वो आ जाएगी। अगर तुम खराटे लेते हो तो पक्का आ जाएगी, बहुत जल्दी आ जाएगी। लेकिन अगर खराटे तुम नहीं लेते हो तो वाइब्रेशन थोड़ी थोड़ी आएगी। कोशिश करते रहना, बहुत ईजी साउंड है, आराम से आ जाना। लेकिन मुश्किल पार्ट क्या है साउंड का, कि जब तुम ये साउंड करोगे तो तुम्हें काफ़ी अजीब लगेगा गले में। लाइक तो तुम इसको ज़्यादा देर तक नहीं कर पाओगे, थोड़ा अजीब सा लगेगा गले में स्टार्टिंग में। तो इसको धीरे धीरे करके प्रैक्टिस करना, धीरे धीरे करके ये बेटर होती है वाली साउंड। ये वाली साउंड माइक पे बहुत ज़्यादा खतरनाक आती है, मज़ा आ जाता है करके। लाइक और तुम इसको और भी साउंड्स के साथ कर सकते हो, जैसे कि इनवर्ट बेस मेरे को नहीं आती, कर सकते हो लेकिन। और जैसे इसके साथ जब तुम नाक की तरफ से एयर लेते हो तो काफ़ी ज़्यादा अजीब लगता है यहाँ पे पीछे गले की तरफ। तो ध्यान रखना, पानी पीते रहना, धीरे धीरे करना। साउंड इजी है लेकिन इसको कंट्रोल करना थोड़ा सा मुश्किल है। और इसको बीट्स में यूज़ करोगे तो ऑब्वियसली तुम्हें ऑलरेडी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। अब बात कर लेते हैं प्रैक्टिस बीट की। तो बहुत ही सिंपल प्रैक्टिस बीट, किक ड्रम और पीएफ स्नेयर के बीच में ये वाली साउंड यूज़ करो। लाइक और अगर तुम अपने माउथ की शेप चेंज करो, लाइक तो ये साउंड अलग अलग तरीके से आएगी। तो एक बीट ये हो गई, तो एक और प्रैक्टिस बीट इज लाइक ध्यान रखना, पानी पीते रहना, काफ़ी अजीब लगेगा तुम्हें गले में ये वाली साउंड करते वक्त। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। इस वीडियो को लाइक कर दो, टारगेट इज 103 लाइक्स, एंड कीप वॉचिंग कुणाल बीबीएक्स।